दोस्तों, अगर आपके भी मोबाइल में आवाज़ ही नहीं आ रहा है, आपके मोबाइल से कोई भी वॉल्यूम सुनाई नहीं दे रहा है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो आवाज़ का प्रॉब्लम है उसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। अब देखो दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा बंदों के फ़ोन में नहीं कि आवाज़ का प्रॉब्लम आ रहा है, तो मैंने सोचा क्यों ना इसके ऊपर एक सोल्यूशन लाया जाए। तो वीडियो को पूरा देखना, आपका आवाज़ का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो देखो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर आपको नहीं कि ये ऑप्शन मिलेगा, इसे नीचे खींचना है। ठीक है, नीचे खींचोगे ना तो यहाँ पर देखो सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा ये वाला, वाइब्रेट बोल रहा है अभी। ठीक है, ये आपका नहीं कि साइलेंट मोड पे होगा, तो इसे साइलेंट मोड से सबसे पहले हटा लो और यहाँ पर रिंग का जो मोड है ना उसे एक्टिव कर लो। इसके वजह से भी आपके मोबाइल का आवाज़ बंद हो जाता है। ठीक है, ये सेटिंग करने के बाद आपको क्या करना है, आपको बैक आ जाना है। ठीक है, बैक आओ सबसे पहले। बैक आने के बाद देखो अभी कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आपको क्या करना है, आपको नहीं कि आपने मोबाइल की जो सेटिंग होती है ना ये वाली, इसे ओपन कर देना है। मोबाइल सेटिंग ओपन करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब देखो दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे आओगे ना, यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे, देखो यहाँ पर सारे मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन ये वाला सारा ऑन होना चाहिए। ठीक है, जैसा मेरा सारा ऑप्शन ऑन है और सारा फुल वॉल्यूम है, तो सारे फुल वॉल्यूम पे कर लो। फुल वॉल्यूम पे करने के बाद देखो यहाँ पर साउंड मोड का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद ये देख लेना कि यहाँ पर ये वाइब्रेट है या फिर साइलेंट मोड पे है। तो वाइब्रेट नहीं होना चाहिए और साइलेंट मोड पे भी नहीं होना चाहिए, रिंग वाले मोड पे एक्टिव होना चाहिए। तो मेरा रिंग वाले मोड पे एक्टिव है। ठीक है, उसके बाद देखो यहाँ पर आपको डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलता है। ठीक है, ये वाला ऑप्शन सबसे मेन होता है, इसके वजह से ही काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है सभी लोगों के फ़ोन में। ये वाला ऑप्शन आपको देख लेना है, यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक कर देने के बाद देखो ये एक्टिव है, इसलिए नहीं कि हमारे मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो इसे आप बंद कर लेना। और दोस्तों, ये आपको नहीं मिलता है ना, यहाँ पर कुछ कुछ लोगों के फ़ोन में यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन नहीं आता है, तो आपको बैक आना है। उसके बाद और एक बार बैक आएंगे, नहीं ऊपर आ जाना है। ठीक है, ऊपर आएंगे, यहाँ पर सर्च का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर नहीं कि सर्च कर लेना है। डू भी डालेंगे ना आप तो डू नॉट डिस्टर्ब आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करके सीधा आप डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग पे आएंगे और यहाँ पर आके ऑफ कर सकते हैं। अगर दोस्तों यहाँ पर नहीं मिलता है ना, ऊपर देखो यहाँ पर ये ऑप्शन है ना, यहाँ पर नीचे खींच लो, नीचे खींच लो और इसको साइड में लो ऐसे। ठीक है, तो यहाँ पर भी आपको डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलता है, ये आपका ऑन रहेगा। ठीक है, तो आपको इसे ऑफ कर देना है, तो मैंने ऑफ कर दिया है। तो ये सारी सेटिंग कर लो, आपके मोबाइल में भी आवाज़ का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं होता है सॉल्व तो बैक आ जाओ सिंपल से, और यहाँ पर नहीं कि नीचे आ जाओ। नीचे आएंगे ना आप, यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन खोजना है। ठीक है, तो हम यहाँ पर नीचे आते, देखो एडिशनल सेटिंग मिल चुका है, इसके ऊपर क्लिक कर दो और यहाँ पर नीचे आ जाओ। ठीक है, यहाँ पर आपको बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर दो और रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलता है। रीसेट फ़ोन के ऊपर क्लिक करके अपने फ़ोन को एक बार आप रीसेट कर लेना। ठीक है, रीसेट करने के बाद देखो आपके मोबाइल का जो भी प्रॉब्लम था वो सारा सेट हो जाएगा। लेकिन रीसेट करने से पहले आपके मोबाइल में जो फोटो और वीडियोस आपका बैकअप है ना फ़ोन का, उसे आप डाउनलोड कर लेना, अपने फ़ोन से दूसरे फ़ोन में डाल देना, तभी रीसेट करना, नहीं तो सारा डाटा आपका उड़ जाएगा।